Ria's Retro. Only on Ghana. आओ तुम्हें चांद पे ले जाएं, प्यार भरे सपने सजाएं, छोटा सा बंगला बनाएं, एक नई दुनिया बसाएं। हाय, रिसेंटली एक मज़ेदार ट्वीट पढ़ा मैंने जिसमें लिखा था, एम फॉर द मून, इवन इफ यू मिस एटलीस्ट यू विल बी ऑफ दिस गॉडडैम प्लैनेट। सत्य वचन, खोखला कर छोड़ा है हमने हमारे इस नील ग्रह को। ये भी सोच रहा होगा, जाओ भाई अब चैन से रहने दो, मेरे पास ना आओ। तो जैसे हमें एक बार गुलजार साहब अपने साथ चांद पर ले गए थे अपनी सालगिरह पर, वैसे ही मुझे लग रहा है एक फुल्ली एस्केपिस्ट एपिसोड का वक्त आ गया है। दुनिया की सच्चाई से जूझते जूझते आप भी थक गए हैं और मैं भी। सो लेट्स टेक अ फ्लाइट टुडे ऑफ प्योर फैंटेसी। आओ तुम्हें चांद पे ले जाएं, प्यार भरे सपने सजाएं, छोटा सा बंगला बनाएं, एक नई दुनिया बसाएं। आओ तुम्हें चांद पे ले जाएं, प्यार भरे सपने सजाएं, छोटा सा बंगला बनाएं, एक नई दुनिया बसाएं। आओ तुम्हें चांद पे ले जाएं। प्यार की है दुनिया, दूर आसमां पे, मिलके ना बिछड़े, कोई वहाँ पे ऐसी भी एक डगर है, ऐसा भी एक नगर है। आओ तुम्हें चांद पे ले जाएं, प्यार भरे सपने सजाएं, छोटा सा बंगला बनाएं, एक नई दुनिया बसाएं। आओ तुम्हें चांद पे ले जाएं। हम जहाँ सोए और खुशी जागे, आस की है मंजिल, तारों से आगे, दिल वहाँ रोते नहीं है, आंसू तो होते नहीं है। आओ तुम्हें चांद पे ले जाएं, प्यार भरे सपने सजाएं, छोटा सा बंगला बनाएं, एक नई दुनिया बसाएं। गौहर कानपुरी, बप्पी लहरी, लता मंगेशकर, फिल्म जख्मी। गौहर कानपुरी कौन? लिरिसिस्ट। सोचा लिखने वाले का नाम कभी तो सबसे पहले आए, है ना? मैं आपके साथ रिया ऑन ट्विटर एंड इंस्टा @Ms Riya Mukherjee।
थैंक यू सो मच जो आपने मेरी फिल्म द डिस्गाइज देखी, यार दोस्त परिवार वालों को दिखाई और फिर ट्विटर या इंस्टा पर वापस आकर आपने अपना और उनका फीडबैक भी शेयर किया। थैंक यू सो मच फॉर दैट। बहुत अपना सा बना लिया आपने मेरी इस छोटी सी फिल्म को। और जैसा कि प्रीति ने लिखा भी कि 2 साल पहले मैंने सीज़न 3 में जो एपिसोड किया था ना, फ्रॉम लंदन, वो अब सुनकर और अपनापन बढ़ गया कि अरे ये तो उसी सफ़र के शुरुआती कदम हैं। और अब देखो वही फिल्म बन भी गई, रिलीज़ भी हो गई और मुझे लगता है ज़रा सा वायरल भी जा रही है क्योंकि अनजान लोग अब मुझे उसके बारे में मैसेज कर रहे हैं। यही और सच में हर कदम आपका साथ रहा है। बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ मैं इसके लिए। Ria's Retro. Only on Ghana. मेरी फिल्म तो रियलिस्टिक है, होल्डिंग अप अ मिरर टू सोसाइटी, पर फिल्में, खासकर हिंदी फिल्में, तो अल्टीमेट फ्लाइट ऑफ फैंटेसी होती हैं, है ना। हकीकत के सारे स्ट्रेसेस, टेंशन्स और परेशानियों से दूर भागने का एक जरिया। तो सोचिए, अगर वो लड़की चांद पे रहती और उस लड़के का घर कोई सितारा होता, लड़की माला माल होती, लड़का थोड़ा बेचारा होता। सितारा दूर चमकता रहता, चांद को एकटक देखता रहता। लड़की कभी झिलमिला कर निकलती, कभी चांदनी से छटती रोशनी में निखरती। वहीं अपने चमकते शहर से हाथ हिलाकर लड़के से कहती, कभी अपना गांव छोड़कर इस तरफ भी आया करो, हमारी दूधिया रोशनी में भी कभी तो आकर नहाया करो। उसकी बात सुनकर लड़का मुस्कुराता, वो तारा भी जरा टिमटिमाता, पर हर बार वो बस इतना ही कहता, मैं पास आया तो न तुम चांद वाली लड़की रहोगी, ना मैं सितारे वाला लड़का। रहने दो अंतरिक्ष का ये गाढ़ा सा फासला, चमकता नहीं है वो किस्सा जो हो पास का। झिलमिल सितारों का आंगन होगा, रिमझिम बरसता सावन होगा। झिलमिल सितारों का आंगन होगा, रिमझिम बरसता सावन
सितारों का ज़मीं पर है मिलन आज की रात, दो सितारों का ज़मीं पर है मिलन आज की रात। मुस्कुराता है उम्मीदों का चमन आज की रात। रंग लाई है मेरे दिल की लगन आज की रात। सारी दुनिया नजर आती है दुल्हन आज की रात। दो सितारों का ज़मीं पर है मिलन आज की रात, आज की रात। हुस्न वाले तेरी दुनिया में कोई आया है, तेरे दीदार की हसरत भी कोई लाया है। तोड़ दे पर्दे का चलन आज की रात। मुस्कुराता है उम्मीदों का चमन आज की रात। दो सितारों का ज़मीं पर है मिलन आज की रात, आज की रात। जिनसे मिलने की तमन्ना थी वो जी आते हैं। चांद तारे मेरी राहों में बिछे जाते हैं। चूमता है मेरे कदमों को गगन आज की रात। सारी दुनिया नजर आती है दुल्हन आज की रात। दो सितारों का ज़मीं पर है मिलन आज की रात, आज की रात। दो सितारों का मिलन शायद हो जाता, पर चांद वाली लड़की और तारे वाले लड़के का तो नहीं हुआ। सो सैड अपनी वो लघु कथा। रफ़ी साहब, लता जी, फिल्म कोहिनूर से संगीत नौशाद, लिखा शकील बदायूनी ने। जीवन मृत्यु से मैंने आपको झिलमिल सितारों का लता जी का सोलो वर्जन सुनाया, नॉट द ड्यूएट। क्यों? एवी तारों वाला लड़का तो आया ही नहीं, शायद इसलिए। लक्ष्मी प्यारे का संगीत, आनंद बख्शी के बोल। Riya's Retro. Only on Ghana. इस दुनिया से दूर, बहुत दूर छलांग लगाती हुई, झूला ऊपर तक झुलाती हुई, आसमान पर एड़ी टिकाती हुई मैं रिया। अब कहाँ चले? क्या कहीं आप चांद वाली लड़की और तारे वाले लड़के की कहानी के आगे बढ़ने का इंतजार तो नहीं कर रहे ना? वो कहानी बस इतनी सी ही थी। ये इधर आहें भरती रही, वो उधर से तकता रहा, जैसे अक्सर हमारी जिंदगी की कहानियां होती हैं। बिल्कुल वैसी। शॉर्ट स्टोरी, याद लंबी, असर गहरा। खैर, आसमां में दो मोटे मोटे बादल थे, नरम गरम तकिए की तरह, एक काले रंग का और एक सफेद। दोनों बादलों में दो बच्चे रहते थे। काले बादल वाला बच्चा हर वक्त रोता रहता था, सफेद बादल वाला खिलखिलाकर हंसता था। काले बादल के बच्चे की मम्मी उस पर बरसती, बिजली की तरह गरजती, कहती कुछ तो सीखो उस खुशहाल बच्चे से। पर माँ जितना गुर्राती, बच्चा उतना ही रोता और मोटे मोटे आंसू टपक टपक कर जमीन को भिगो देते। सफेद बादल वाला बच्चा अकेला ही खेलता,
सूरज को फुटबॉल बना लेता, चांद को बिस्कुट की तरह चबा जाता, सितारों को पिरोकर कभी माला, कभी पाजेब, कभी मुकुट बना लेता। सफ़ेद बादल के छोटे छोटे रुई से टुकड़े तोड़ तोड़ कर हवा में उड़ा देता। कभी कभार एक दो टुकड़े काले बादल वाले बच्चे के हाथ भी लगते तो वो अपनी गोल गोल मोटी मोटी उंगलियों से उन्हें थामता। पर 2 पल में ही उसके मन के मलाल से वो टुकड़ा भारी हो जाता, सलेटी हो जाता, आसमां में फुर्र से उड़ने की बजाय ज़मीन पर उले बनकर टपक सा जाता। सफ़ेद बादल वाला बच्चा निराश होकर अपने सुनहरे से घर में लौट जाता। उसकी माँ उसका मन बहलाती, कहती, ये लो धूप का एक टुकड़ा, ये लो किरणों की एक झालर, ये देखो ना नीले आसमान की एक प्यारी सी चादर। पर उस बच्चे का मन नहीं बहलता। वो काले बादल वाले बच्चे के साथ दोस्ती करना चाहता था, उसके साथ खेलना चाहता था, पर कोई जरिया नजर नहीं आता। फिर एक दिन यूं हुआ, काले बादल वाला बच्चा जोर जोर से रो रहा था। सफ़ेद बादल वाला बच्चा अपने कोने में उतने ही बेबाक तरीके से खिलखिलाकर हंस रहा था। इधर से काले बादल उमड़ते, उधर से धूप छनक कर आती, इधर अंधेरा और घना हुआ तो उधर नूर फूट कर निकला। आसमां के बीच दोनों मिले, एक चकाचौंध रोशनी सी हुई और चमत्कार, एक खूबसूरत सतरंगी इंद्रधनुष निकला, सफ़ेद बादल के कोने से काले बादल की ओट तक। आखिरकार दोनों बच्चे बीच में मिल पाए, एक दूसरे का हाथ थामकर एक साथ खेल पाए। और आप हैं कि आपने नीचे से आसमां की तरफ देखा और कहा, देखो तो कितनी अजीब बात है, धूप भी निकली है और बारिश भी हो रही है, पर हाँ, धनक कितना सुंदर है आज।
कर यही, फिर भी ऐसे लहकती न देखी। पग में थी पायल मगर फिर भी ऐसे झलकती न देखी। चंचल हो गए घुंघरू रूह मेरे, घुंघरू मेरे रातों रात क्या। ओ घटा सावरी थोड़ी थोड़ी बावरी हो गई है बरसात क्या। हर सांस है बहकी हुई अब की बरस है ये बात क्या। हर बात है बहकी हुई अब की बरस है ये बात क्या। मस्ती से बोझल पवन जैसे छाया कोई मन पे डोले। बरखा की हर बूंद पर हर थरी सी मेरे तन पे डोले। पागल मौसम जा रे जा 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 जा। जादू लगा मेरे साथ क्या। ओ घटा सावरी थोड़ी थोड़ी बावरी हो गई है बरसात क्या। हर सांस है बहकी हुई अब की बरस है ये बात क्या। हर बात है बहकी हुई अब की बरस है ये बात क्या। घटा जब सांवरी हो थोड़ी थोड़ी बावरी हो, तब छोटी सी कहानी से बारिशों के पानी से तसव्वुर की वादी भर ही जाती है। इसीलिए तो हमने आज रियलिटी का हाथ छोड़कर फैंटेसी का दामन पकड़ लिया है। क्योंकि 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 बस यूं ही ना, रियलिटी सक्स दीज डेज। सच्चाई का ओवरडोज होने लगा है, इसीलिए हमने कानों में रुई, गले में बारिश और आंखों में आसमान उतार लिया है। Ria's Retro. Only on Ghana. ओ घटा सांवरी फिल्म अभिनेत्री से था। लता जी की आवाज़ में संगीत लक्ष्मी प्यारे, बोल मजरू सुल्तानपुरी। आशा जी इजाज़त से ऑफ कोर्स, उससे पहले छोटी सी कहानी लेकर, बारिशों का पानी लेकर, बात हो पागलों की, बादलों की, आसमान और चांद की, बारिश की और बूंदों की, तो फिर कैन गुलजार बी फार बिहाइंड, यू टेल मी। अपने जोड़ीदार का हाथ थामे, यानी आरडी। मैं आपके साथ रिया, @मिज़रिया मुखर्जी ऑन ट्विटर एंड इंस्टा। आज हमने हकीकत और असलियत से पूरी तरह नाता तोड़ दिया है और अपनी कल्पना के पंखों से नाता जोड़ लिया है। आज हम एक बॉलीवुड फिल्म हैं, हम फैंटेसी फिक्शन हैं, हम मैजिक रियलिज्म हैं। क्योंकि उड़ान भरने का सबको हक है, खासकर तब जब पाँव में बेड़ियां हों। तो फिर अब किधर का रुख करें? समंदर के नीचे अंदर, बहुत अंदर एक दरिया था। हाँ, सुनने में अजीब लगता है कि समंदर के अंदर दरिया, पर वो दरिया जो जाकर समंदर में मिलते हैं, कभी सोचकर देखा है उनके बहाव का क्या होता है मिलन के बाद? नहीं सोचा ना? तो यही सच मान के चलिए कि वो वैसे ही बहते रहते हैं, बस सागर के अंदर बहते हैं, इसीलिए हमें दिखाई नहीं देते। उस दरिया में जिसकी बात मैंने अभी की, उस दरिया में पानी गर्म था और बाकी समंदर बर्फीला ठंडा।
ढूंढ ढूंढ कर दूर दूर से मछली और किस्म किस्म के जीव और पानी के प्राणी, स्टारफिश, जेलीफिश सब आकर उस गर्मा गर्म दरिया में डुबकी लगाते, तैरते फिरते। इससे समंदर को बहुत जलन होने लगी कि मैं इतना विशाल, मेरी छाती में सब समाया है, मेरी वजह से ही सब ऐसे पल रहे हैं, पनप रहे हैं, फिर भी सबको इस छोटी सी दरिया से ही प्यार है। उसके गुस्से से समंदर में तूफान आया। इतनी ऊंची ऊंची मौजें कि ऊपर नाव पलट गए, जहाज सटक गए, साहिल पर लोग चीखने लगे। अपना सारा का सारा ठंडा बर्फीला पानी समंदर अपने ही अंदर बहते दरिया में उड़ेलता गया। उसमें तैरती मछलियां उलट पुलट गईं, सारे प्राणी बिखर गए। पर अजीब सी बात यह हुई कि पानी कितना भी उसमें समाए, कितना भी ठंडा हो, उस दरिया में जाते ही वो पानी गर्म हो जाए और शांति से बहने लगे, जैसे वो समंदर की छाती के अंदर नहीं, अपने ही किसी नहर में रहता हो। समंदर गुर्राया, ये कैसा काला जादू है, ये कैसे मुमकिन है? मेरे अंदर ही रहते हो, मेरे विशाल शरीर का इतना छोटा सा हिस्सा हो, फिर भी मुझ में समाकर मेरी आकृति नहीं लेते, अपना वजूद बनाए रखने की जुर्रत करते हो। दरिया फिर आखिरकार अपनी छोटी सी आवाज में बोला, मैं तुमसे कोई अलग नहीं हूं, मैं तुम में ही तो समाया हूं। पर्वत, पहाड़ी, पत्थर लांघ कर, जमीन चीर कर कितनी दूर से आया हूं तुम्हारा हिस्सा बनने को। सोचो वो खिंचाव कितना शक्तिशाली था, तुम्हारा आकर्षण कितना मजबूत था। इसीलिए मैं बस तुम्हारे दिल का वो एक कोना हूं जिसमें हमेशा प्यार बसता है, जिसमें हमेशा नरमी और गर्मी बाकी है। मुझे ठुकराओ मत, मुझसे लड़ो मत, मुझे अपना लो। मैं तुम्हारा वो हिस्सा हूँ जिसे तुम भी नहीं मिटा सकते। मैं तुम्हारे दिल में ही बसता हुआ प्यार हूँ। धड़कन जरा रुक गई है, कहीं जिंदगी बह रही है। धड़कन जरा रुक गई है, कहीं जिंदगी बह रही है। पलकों में यादों की डोली, भीतर खुशी हंस रही है। ये खुशी तुम हो, तुम्ही तुम मेरी जानम, करूं एतबार। धड़कन जरा रुक गई है, कहीं जिंदगी बह रही है। चेहरों के मेले में चेहरे थे गुम, एक चेहरा था मैं, एक चेहरा थे तुम। चेहरों के मेले में चेहरे थे गुम, एक चेहरा था मैं, एक चेहरा थे तुम। जाने क्या तुमने दे दिया मुझको, जहान मिल गया। धड़कन जरा रुक गई है, कहीं जिंदगी बह रही है। होठों पर बात रहे, बातों में सुर बहे, सुरों में गीत वही, तुम्हारी ही बात कहे। मिट जाऊं सपनों की आगोश में, भीग जाऊं यादों की बौछार में। धड़कन जरा रुक गई है, कहीं जिंदगी बह गई है।
मिलते ही आंखों ने रिश्ता पहचाना, एहसास सीने में सांसों ने जाना। मिलते ही आंखों ने रिश्ता पहचाना, एहसास सीने में सांसों ने जाना। चुपके से प्यार छू गया, दिला के एक जन्म नया। धड़कन जरा रुक गई है, कहीं जिंदगी बह गई है। पलकों में यादों की डोली, भीतर खुशी हंस रही है। ये खुशी तुम हो, तुम ही तुम मेरी जानम। करूं एतबार, धड़कन जरा रुक गई है, कहीं जिंदगी बह रही है। धड़कन जरा रुक गई है, कहीं जिंदगी बह रही है।
एक प्यार का नगमा है। तू धार है नदिया की, मैं तेरा किनारा हूँ। तू मेरा सहारा है, मैं तेरा सहारा हूँ। आँखों में समंदर है, आशाओं का पानी है। जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है। तूफान को आना है, आकर चले जाना है। बादल है ये कुछ पल का, छाकर ढले जाना है। परछाइयाँ रह जाती निशानी है। जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है। जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है। सो ब्यूटिफुल वॉल्सी ना दोनों गाने, इसीलिए साथ में अच्छे भी लगते हैं। शोर से मुकेश जी और लता जी, एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है, जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। संतोष आनंद का लिखा, लक्ष्मी प्यारे का स्वरबद्ध। प्रहार से द एक्सेप्शनल धड़कन जरा रुक गई है। उससे पहले सुरेश वाडकर, ये भी लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ही है, पता है। दे ऑब्वियसली लव्ड द वॉल्स बीट। गीतकार मंगेश कुलकर्णी। Riya's Retro. Only on Ghana. आज ज़मीनी हकीकत पर पाँव नहीं हमारे, उड़ रहे हैं ख्यालों के आसमान में, डूब रहे हैं कल्पना के सागर में, क्योंकि असलियत का सामना करना अभी हमें गवारा नहीं। भाई, एस्केपिज्म के हकदार हम भी हैं। मैं रिया, और अब देखें कौन बुला रहा है हमें। गहरे जंगल में एक झील के किनारे एक पौधा रहता था। वो झील में झांक कर अपनी शक्ल देखता, अपनी लंबी पतली शाखाओं को निहारता, अपनी हरियाली पर इतराता, अपने खूबसूरत फूलों को देख मुस्कुराता। झील भी उसको देखकर मुस्कुराती, कहती, तुम सुंदर हो, पर मैं तुम्हें छू नहीं सकती। बस तुम्हारी जड़ें मुझे स्पर्श करती हैं, धरती के अंदर से चीर कर मेरे पानी में अपने पाँव डुबोती हैं। पौधा कहता, मेरी जड़ें? वो क्या है? झील, मेरे सूखे पत्ते शायद कभी तुम पर गिरते हों, मेरी टहनियाँ कभी झुककर तुम्हारे चेहरे को चूमें, ये भी मुमकिन है,
पर इसके अलावा तो मेरा कोई हिस्सा तुम्हारे करीब नहीं। ये क्या कह रहे हो, जड़ें जड़ें? झील ने जवाब दिया, अक्सर ऐसा होता है, हमें अपनी ही जड़ों का इल्म नहीं होता। तुम्हें अपनी खूबसूरती पर तो नाज है, पर अगर किसी दिन तूफान आया या जंगल में आग लगी तो तुम्हारी जान ना ये लहराती टहनियाँ बचाएंगी, ना ये हरे भरे पत्ते, ना ये सुंदर कुसुम। तब एहसास होगा तुम्हें इस मिट्टी की और अपने जड़ों की अहमियत। पौधा जोर से हंस पड़ा और वापस पानी में अपनी परछाई को निहारने लगा। और फिर एक दिन वैसा ही हुआ जैसा झील ने कहा था। गर्मियों के दिन थे, कहीं से चिंगारी फूटी और जंगल में आग लग गई। न जाने कितने पेड़ गिर गए, कितने जानवर झुलस गए, कितनी हरियाली हमेशा के लिए सियाह पड़ गई, कितने फूल झड़े, कितने पौधे मरे, कितना कुछ बर्बाद हो गया। कई दिनों के बाद जब आग बुझी तो झील के ऊपर भी एक राख की परत थी। अंदर से नीला पानी छलक कर बोला, पौधे, ओ मेरे प्यारे पौधे, तुम ठीक हो ना? पौधे का कंधा झुक गया था, उसका रंग सलेटी था, उसके पत्ते बिखर चुके थे, उसकी खूबसूरती मिट गई थी, उसकी सुंदर टहनियाँ मुड़ के काली पड़ गई थी। हाँफता खांसता वो बोला, हाँ झील, मैं जख्मी हूँ पर अभी भी जिंदा हूँ। और झील ने बड़े प्यार से उसे सहलाते हुए कहा, वो इसलिए कि जब आग अपनी जोरों पर था, मैंने तुम्हारी जड़ों को ज़मीन के नीचे कसकर थाम रखा था। चलो साथ में मिलकर मेहनत करेंगे तो फिर से हरे भरे हो जाएंगे।
इतना न मुझसे तू प्यार बढ़ा कि मैं एक बादल आवारा, कैसे किसी का सहारा बनूं कि मैं खुद बेघर बेचारा। इसलिए तुझसे मैं प्यार करूं कि तू एक बादल आवारा, जन्म जन्म से हूँ साथ तेरे, है नाम मेरा जल की धारा। इतना न मुझसे तू प्यार बढ़ा कि मैं एक बादल आवारा, जन्म जन्म से हूँ साथ तेरे, है नाम मेरा जल की धारा। मुझे एक जगह आराम नहीं, रुक जाना मेरा काम नहीं। मुझे एक जगह आराम नहीं, रुक जाना मेरा काम नहीं। मेरा साथ कहाँ तक दोगी तुम, मैं देश विदेश का बंजारा। इतना न मुझसे तू प्यार बढ़ा कि मैं एक बादल आवारा, कैसे किसी का सहारा बनूं कि मैं खुद बेघर बेचारा। इसलिए तुझसे मैं प्यार करूं कि तू एक बादल आवारा, जन्म जन्म से हूँ साथ तेरे, है नाम मेरा जल की धारा। तक साथ चलूं तेरे, जब तक न कहे तू मैं हारा। इसलिए तुझसे मैं प्यार करूं कि तू एक बादल आवारा, जन्म जन्म से हूँ साथ तेरे, है नाम मेरा जल की धारा। इतना न मुझसे तू प्यार बढ़ा कि मैं एक बादल आवारा, कैसे किसी का सहारा बनूं कि मैं खुद बेघर बेचारा। क्यों प्यार में तू नादान बने, एक पागल का अरमान बने। क्यों प्यार में तू नादान बने, एक पागल का अरमान बने। अब लौट के जाना मुश्किल है, मैंने छोड़ दिया है जग सारा। इतना न मुझसे तू प्यार बढ़ा कि मैं एक बादल आवारा, जन्म जन्म से हूँ साथ तेरे, है नाम मेरा जल की धारा। लता जी, तलत महमूद साहब, संगीत सलिल चौधरी, बोल राजेंद्र कृष्ण। एक रविंद्र संगीत है जिससे मिलता जुलता लगता है मुझे ये गाना। आप कहेंगे कंपोज़र यानी सलिल दा बंगाली हैं इसीलिए असर रहा होगा, पर मज़ेदार बात ये है कि मुझे सिमिलैरिटीज़ ट्यून में नहीं अल्फाज में लगते हैं। रविंद्रनाथ ठाकुर अपने गीत खुद ही लिखते थे और सुर भी वही देते थे। एक गाना है उनका, ओगो नोदी आपोन बेगे, उसके ख्याल और इतना न मुझसे की सोच में कहीं एक समानता लगती है मुझे। आरडी आनंद बख्शी, लता जी उससे पहले झील के उस पार का टाइटल ट्रैक लेकर। झील की कहानी के बाद झील का गाना, वो तो बनता ही था ना। मन के मंजीरे एल्बम में भी झील बोलकर एक बहुत खूबसूरत गीत है शुभा मुदगल की आवाज़ में। वो एल्बम कहीं ऑनलाइन मिलती नहीं है आजकल, नहीं तो सुना देती। आपको अजीबो गरीब लगी क्या बातें मेरी आज, बेतुकी बेसर पैर, इधर की कहानी उधर जाकर जुड़ी, यहाँ उड़ान भरी हमने तो वहाँ जाकर गिरे। कभी चांद तारे ब्रह्मांड तो कभी सागर की गहराई, तो कहीं जंगल घना तो कभी बिखरे बादल।
पर मैंने आपको कहा ही था ना कि आज हम सच से नाता तोड़ देंगे, क्योंकि सच बोझल होता जा रहा है आजकल। तो मैं थी आपके साथ आज थोड़ी सी पागल सी रिया। उम्मीद है इस अनोखे सफ़र से लौटकर आपका सर ना चकराया हो। मुस्कुराते रहिए। डेयर टू ड्रीम, डेयर टू लव। पंछी बादल प्रेमी के पागल, हम कौन है साथिया? वो याद नहीं भूल गया, वो याद नहीं भूल गया। पंछी बादल प्रेमी के पागल, हम कौन है साथिया? याद नहीं भूल गया, वो याद नहीं भूल गया। हमको किसी चीज की कोई जरूरत नहीं, दुनिया में इस प्यार से कुछ खूबसूरत नहीं। ले जाए जाने हमें ये तेज धारा कहाँ। हमको कोई गम नहीं, डूबा किनारा कहाँ। है बहता पानी ये जिंदगानी, इसका भरोसा है क्या? पंछी बादल प्रेमी के पागल, हम कौन है साथिया? वो याद नहीं भूल गया, वो याद नहीं भूल गया। खोए रहे हो सोए रहे। हो ढूंढे जमाना हमें, हम यूं ही खोए रहे। अरमानों की सेज पे दिन रात सोए रहे। आओ जरा और भी नजदीक हो जाए हम, एक दूसरे की जवां बाहों में खो जाए हम। सपने ही सपने बीच में अपने, कोई नहीं दूसरा। पंछी बादल प्रेमी के पागल, हम कौन है साथिया? वो याद नहीं भूल गया, वो याद नहीं भूल गया। पंछी बादल प्रेमी के पागल, हम कौन है साथिया? वो याद नहीं भूल गया, वो याद नहीं भूल गया। वो याद नहीं भूल गया। वो याद नहीं भूल गया। You were listening to Riya's Retro, only on Ghana.